हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे लव बर्ड्स ड्राइंग विद वेरी इजी ट्रिक्स। बर्ड बनाने के लिए हम अपनी शीट के मिडिल में यहाँ से पहले ड्रॉ करेंगे कर्व। ये कर्व हम हेड बनाने के लिए ड्रॉ कर रहे हैं। इस तरह से हमने वी शेप दी है। यहाँ से 2 स्लैंटिंग लाइन हम ड्रॉ करेंगे। ये है बीक ऑफ द बर्ड, आई, डाउन साइड कर्व, आई लैशेस। हल्का सा स्लैंटिंग लाइन देते हुए कर्व ड्रॉ करेंगे। लाइक दिस। यहाँ से भी एक कर्व ड्रॉ करेंगे। हल्का सा कर्व लेते हुए एक स्लैंटिंग लाइन शेप हम लेंगे। लाइक दिस। बॉडी के अंदर कर्व ड्रॉ करेंगे लाइक दिस। Follow this line in a tail. अप एंड डाउन कर्व लाइन से हमने इन दोनों लाइंस को कनेक्ट कर दिया है। फर्स्ट स्लैंटिंग लाइन हमने थोड़ी छोटी बनाई है और जो ये कर्व को कनेक्ट कर रही है दिस लाइन को हमने थोड़ा सा बड़ा बनाया है। टेल ड्रॉ करेंगे लाइक दिस। छोटी छोटी स्लैंटिंग लाइंस हम टेल में ड्रॉ कर देंगे लाइक दिस। लास्ट में ड्रॉ कर देंगे सर्कल्स। ये जो हमने लाइंस बनाई है स्लैंटिंग लाइंस, हर लाइन का अलग अलग एक सर्कल हम बना रहे हैं। नेक लाइन ड्रॉ करेंगे, अप एंड डाउन कर्व लाइंस। विंग में हम डिज़ाइन बनाएंगे कर्व की हेल्प से लाइक दिस। विंग को डिवाइड करेंगे अब यहाँ से 2 पार्ट्स में। यहाँ फॉलो करेंगे कर्व लाइंस। यहाँ हल्की सी हम शेप देंगे विंग की। हल्का सा लास्ट में कर्व देंगे। ये जो लाइन है इसको फॉलो करते हुए लाइक दिस। ये अभी हमारी एक स्लैंटिंग शेप आ रही है बिल्कुल। इसको हम लास्ट में हर लाइन को इस तरह से फॉलो करते हुए हल्का हल्का कर्व देंगे जिससे बर्ड के फेदर की शेप आएगी लाइक दिस।
बर्ड की लोअर बॉडी यहाँ मिडिल से, यहाँ से इस इमेज को फॉलो करते हुए बनाएंगे एक और कर्व लाइक दिस। सेम इसको फॉलो करते हुए बनाएंगे वन मोर कर्व लाइक दिस। इसके हेड तक हम इस कर्व को ड्रॉ करेंगे लाइक दिस। वन मोर हम बर्ड ड्रॉ कर रहे हैं, तो इस तरह से यहाँ ड्रॉ करेंगे बर्ड की नेक लाइन। बीक, 2 स्लैंटिंग लाइन, आई, eyelashes, डबल करेंगे कर्व लाइंस। अब यहाँ हम ड्रॉ करेंगे ब्रांच, अप एंड डाउन कर्व लाइन लाइक दिस। फॉलो करेंगे ब्रांच लाइन। ब्रांच में ड्रॉ करेंगे क्लॉज। कर्व लाइन से ही हम बना रहे हैं, देखिए 1 2 3। यहाँ इस लाइन के नीचे बनाएंगे 1 2 3। इसको हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे। यहाँ पे ड्रॉ करेंगे क्लॉज। यहाँ फॉलो करते हुए हम ड्रॉ करेंगे बर्ड की ट्रेल। बर्ड की ट्रेल हम कुछ इस तरह से, ये बर्ड को हमने फॉलो करते हुए बर्ड की टेल हमने ड्रॉ की है। 2 कर्व लाइन और इसको कनेक्ट करेंगे 2 स्लैंटिंग लाइन से। डबल करेंगे इन स्लैंटिंग लाइंस को। कर्व लाइन टेल में हम ड्रॉ करेंगे लाइक दिस। लीव्स ड्रॉ करेंगे ब्रांच पर। कर्व की हेल्प से मैं लीव्स ड्रॉ कर रही हूँ। फ्लावर हमने यहाँ ड्रॉ किया है। लीव्स, सेम यहाँ पर हम ड्रॉ करेंगे फ्लावर्स। लीव्स,
अब हम अपनी ड्राइंग को कलर करेंगे। कलर करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ पेंसिल कलर्स का। सबसे पहले बर्ड के हेड में हम करेंगे पिंक कलर। शेडिंग हम डार्क पिंक से करेंगे। डार्क पिंक से हल्का सा हम आउटलाइन देते हुए लाइक दिस। हल्का सा हेड पे हम शेड दे रहे हैं। बर्ड की बॉडी में हम करेंगे ब्लू कलर, लाइट ब्लू कलर है मेरे पास। सेम दूसरी बर्ड में भी हम लाइट ब्लू कलर यूज़ कर रहे हैं। डार्क ब्लू से हम हल्का सा आउटलाइन देते हुए शेडिंग करेंगे। शेडिंग हमें बहुत ही लाइट हैंड से करनी है, ज़्यादा डार्क नहीं चलाना है अपने कलर को। आउटलाइन भी हम साथ साथ पेंसिल कलर से कर रहे हैं। कलरिंग के लिए हम लाइट शेड यूज़ कर रहे हैं पेंसिल कलर के, और आउटलाइन के लिए डार्क शेड्स। विंग कलर करने के लिए हम यूज़ करेंगे येलो कलर। यहाँ हम शेड देंगे येलो में रेड से। पहले आउटलाइन करेंगे, कर्व को फॉलो करते हुए। हल्का सा शेड फेदर में हम देंगे लाइक दिस आफ्टर आउटलाइन। टेल हम कर रहे हैं ब्राउन कलर से, लाइट एंड ब्राउन कलर से है हमारे पास, और थोड़ा सा हम यूज़ करेंगे येलो कलर। पहले हम येलो कलर से बेस दे देते हैं। दोनों बर्ड्स की टेल में हम कर रहे हैं येलो कलर पहले, अब डार्क ब्राउन से हम आउटलाइन करेंगे।
बॉडी बर्ड की पिंक की है, तो नीचे हम हल्का सा टेल में पिंक शेड भी देंगे। ये हमने टेल मिक्स बनाई है पिंक, येलो, लाइट ब्राउन एंड डार्क ब्राउन कलर से मिक्स कलरिंग की है हमने थ्रू शेडिंग। अब हम ब्रांच को पहले आउटलाइन करेंगे। डार्क ब्राउन से हम आउटलाइन कर रहे हैं। लाइट ब्राउन यूज करेंगे कलरिंग के लिए। डार्क ब्राउन कलर की हेल्प से हम ग्लॉस को हाईलाइट कर रहे हैं। लीव्स कलर करेंगे लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन से। डार्क ग्रीन से आउटलाइन करेंगे। से फिल करेंगे हम लीव्स को। डार्क ग्रीन से हल्का हल्का सा शेड देंगे लीव्स में। फ्लावर पे आउटलाइन करेंगे हम रेड कलर से। फ्लावर में हम कलरिंग करेंगे ऑरेंज से। में हम डार्क ब्राउन कलर कर रहे हैं। सेम से ही हमने आउटलाइन की है, सेम से ही हमने कलरिंग की है बीक में। आईज को हाईलाइट करेंगे ब्लैक कलर से। जहाँ भी हमें लग रहा है बर्ड को हाईलाइट की नीड है, वहाँ हम डार्क ब्लू से बर्ड को हाईलाइट करेंगे। जैसे यहाँ पर हमारा रेड होगा लाइक दिस। So this is our love birds drawing video. I hope you like it. Please like, share and subscribe to our channel. Thank you.